वालेकुम, मैं हूँ अर्शी। अर्शफलक बुटीक से आप सबका स्वागत करती हूँ फिर से मेरी वीडियो में। तो आज आप देखने जा रहे हैं मोरिंगा लीफ सूप। वो हम मूंगे की भाजी भी कहते हैं, उर्दू में मूंगे की भाजी कहते हैं, मोरिंगा लीव्स इंग्लिश में कहते हैं। या तो फिर आपको नहीं समझ में आ रहा तो मैंने यहाँ पे एक फ़ोटो भी शेयर की है, तो आप उसको रेफ़र करके चेक कर ले सकते हैं। जो ड्रमस्टिक हम बनाते हैं ना, उसी के लीव्स होते हैं ये मोरिंगा लीव्स। ड्रमस्टिक लीव्स भी कह सकते हैं इसको। जैसे कि हमारे घर में सबको फ़ीवर हो रखी है, तो इस समय ना ये मोरिंगा लीफ सूप बहुत हेल्दी होता है, नेचुरल होम रेमेडी होता है फ़ीवर के लिए। इसके बहुत सारे फ़ायदे भी आपको दिखाई देंगे अगर गूगल पे जाके आप चेक किया तो। जैसे आप देख सकते हो ये इंग्रेडिएंट्स हैं, मैंने मेंशन भी किया है पहले। पहले ये तड़का लगाना पड़ता है। पहले क्यूमिन सीड्स ऐड कर लीजिए, यानी कि जीरा। उसके बाद मस्टर्ड सीड्स यानी कि राई। उसके बाद कड़ी पत्ता। तो उसके बाद आप जो इंग्रेडिएंट्स मैंने वहाँ पे मेंशन किया था ना, वो 1 बाय 1 डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने दिखाया है क्या पहले डालना है क्या बाद में डालना है करके। इसके हिसाब से आप बना लीजिए सूप। बहुत ही इजी है, बहुत ही आसान है बनाने के लिए और बहुत ही हेल्दी है। नेचुरल होम रेमेडी है, फ़ीवर के लिए, कोल्ड कॉफ़ के लिए सब बहुत अच्छा होता है ये। आप एक बार बना के ट्राई कीजिए। जैसे कि मौसम बदल रहा है, हर जगह में फ़ीवर हो रखी है, तो आप ये ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए और देखिए कितना फ़ायदा होता है करके।